हाय दोस्तों, मैं आ चुका हूँ आपका यूट्यूबर दोस्त EFXers आपके न्यू वीडियो लेके। तो जैसे मैंने कहा था हर रोज़ अभी वीडियो आएंगे, मतलब जैसे जैसे घंटे मिलते रहेंगे वैसे वीडियो आते रहेंगे। तो आप सोच ही लोगे कि डेली वीडियोस आते रहेंगे। तो कुछ ना बोलते हुए हम आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में बताने वाला हूँ कि हम कैसे प्रोफेशनल एडिटिंग करने वाले हैं। तो आप जो सामने जो फ़ोटो दिखा रहे हो उसमें से आप देख ही सकते हो कि कैसे फ़ोटो एडिटिंग किया है मैंने। इसमें आपको मैं ओरिजिनल फ़ोटो भी दिखा देता हूँ। तो गाइस, ये है हमारा ओरिजिनल फ़ोटो। हम इसको उस फ़ोटो ट्रांसफ़र करने वाले हैं। जैसे आपने मेरा थंबनेल देखा हो वैसे ही आपको बताता हूँ। तो ऐसा कुछ हमारा एडिटिंग हमारे होने वाले प्रोफेशनल लाइटरूम एडिटिंग। जैसे प्रोफेशनल्स लोग एडिटिंग करते ही रहते हैं वैसे ही हम एडिटिंग करने वाले। तो लाइटरूम में मिलते हैं।